और अर्तुरुल को उसके मुकम्मल शिफायाब होने तक उसके साबिका ओहदे से बरतरफ करता हूं। क्या कबूल है आपको? अर्तुरुल की वजह से सुंगुर जिंदगी और मौत की कश्मकश में है। बताओ मुझे, क्या ये सच है? वालिदा, बात यह है कि कैसे कर सकते हो तुम ये? शर्म आनी चाहिए तुम्हें। अक्तुलगेली इंसान को तबाह करने वाला, उसकी पीठ में खंजर से किया गया वो जख्म है जो अपनों ने लगाया होता है। अपनों का ना समझना एक बहादुर को मार डालता है।